एक सुंदर सुबह वही प्यारा पप्पी अपनी छोटी साइकिल लेकर फिर निकल पड़ता है। इस बार वो एक नई जगह जा रहा है, फूलों से भरा गार्डन। रास्ते भर वो खुशी से बेल्स बजाता हुआ हवा का मजा लेता है। गार्डन पहुंचकर वो एक तितली का पीछा करता है, फिर एक छोटी सी पडल पर जंप कर देता है, पानी छिड़कता है और पप्पी जोरदार हंसी से हंस पड़ता है। फिर वो एक बच्चे को गिरता हुआ देखता है और तुरंत अपनी ट्राइसिकल रोककर उसकी मदद करता है। दोनों खुश होकर एक साथ राइड करते हुए घर की तरफ चलते हैं।